अभी तो आइस भी OnePlus Nord 4 भाई अपनी बहन को गिफ्ट कर रहे हैं। हमारे आशीष भैया हैं, हम उनको प्यार से एसटी मामा बोलते हैं। पूरा मेटल बॉडी के साथ में आए हुए हैं। ये हुआ ना बात, दिखा दूँगा बूट करके। OnePlus, बहन को OnePlus ही चाहिए। ठीक है आशीष भाई, थैंक यू सो मच।